वेलकम टू मोबाइल टच। हमारे पास एक हैंडसेट आया है Vivo T1 Pro जो ब्लैंक डिस्प्ले में है। जैसे आप देख सकते हो ऊपर एक लाइन दिख रही है, ये वाटर डैमेज के कारण है। अभी हम यही डिस्प्ले को ओरिजिनल में रिपेयर करेंगे। जैसे देख सकते हो आप, इसके ट्रैक काफ़ी वाटर डैमेज की वजह से जले हुए हैं। अभी हमने इसका डिस्प्ले बाहर निकाला है और इसके ट्रैक रिपेयर कर दिया है। अब देखते हैं हमारा डिस्प्ले वर्किंग में आया या नहीं आया। आप देख सकते हो जिस तरह से हमारा डिस्प्ले वर्किंग में आ चुका है। इसके ट्रैक टच के भी ट्रैक जले हुए थे, हमने ये भी रिपेयर किया। इसी तरह से आपके पास अगर कोई वाटर डैमेज हैंडसेट हो